Hello lovely people, good wishes and a warm welcome to all. So here we are with another lecture on series matrices. In this lecture, we will be dealing up with the Cayley-Hamilton theorem. We will try to find out the eigenvectors for a particular matrix. In the previous lectures, we started with the eigenvalue problems, where we discussed how to find out the eigenvalues of a matrix and we discussed some of the properties related to that. Meanwhile, if you are having any doubt or any query related to whatever we have studied till now, let me know in the comment section. Topic is Cayley-Hamilton theorem. What does this theorem state? That every square matrix satisfies its own characteristic equation. This is an important theorem. With the help of this, we can find out inverse of a matrix and some powers of a matrix. We know that for a square matrix, we can find out the eigenvalues and eigenvectors. एक स्क्वायर मैट्रिक्स के केस में जब हमें आइगन वैल्यू फाइंड आउट करनी होती है देन वी यूज द कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन व्हिच इज लाइक दिस ए माइनस लैम्डा आई डिटरमिनेंट इज इक्वल टू जीरो दिस इज द कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन एंड दिस कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन इज यूज टू फाइंड आउट द वैल्यूज ऑफ कैरेक्टरिस्टिक रूट्स तो यहाँ पर व्हेन वी सॉल्व दिस डिटरमिनेंट वी हैव अ पॉलीनोमियल इन लैम्डा ओनली दिस पर्टिकुलर डिटरमिनेंट व्हेन वी सॉल्व इट वी आर हैविंग A polynomial in lambda. So let us say we are having a matrix E, square matrix, and let us say this determinant ko solve karne ke baad we are having some characteristic equation like this. Every matrix satisfies its own characteristic equation. This means this matrix A ke liye agar mujhe is type ki ek characteristic equation obtain hoti hai, then this characteristic equation will be satisfied by the matrix itself. Yani ki is equation mein agar main लैम्डा की जगह मैट्रिक्स ए पुट कर दूं देन दिस इक्वेशन विल बी सेटिस्फाइड सो दिस इज द मीनिंग ऑफ Cayley-Hamilton थ्योरम नाउ बाय यूजिंग दिस Cayley-Hamilton थ्योरम वी कैन फाइंड आउट द इनवर्स ऑफ अ मैट्रिक्स आल्सो सम पावर्स ऑफ अ मैट्रिक्स फॉर एग्जांपल अगर हमारे पास एक मैट्रिक्स ए है एंड उसकी कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन की डिग्री एन है बिकॉज इफ वी हैव अ मैट्रिक्स ए सो कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन लिखने के बाद हमारे पास जो भी इक्वेशन बनती है उसकी कुछ ना कुछ डिग्री होगी So let us say that degree is n. And if we have to find out a raised to power m such that m is greater than n. Okay, jo bhi characteristic equation ki degree hogi, that is n. And we have to find out the power of a where m is greater than n. Okay, so a raised to power m bhi hum log find out kar sakte hain by using this Cayley-Hamilton theorem. Problems karenge, usme ye cheez hum log solve karenge ki agar mujhe ek matrix given hogi, to some powers of a hum kaise find out karenge by using this. Cayley-Hamilton theorem. Inverse कैसे find out कर सकते हैं? If we see this basic procedure to find out the inverse using the Cayley-Hamilton theorem, let us say we are having a square matrix A. मुझे A inverse find out करना है, तो उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा? Characteristic equation find out करनी है, because we are using characteristic equation in this Cayley-Hamilton theorem. तो यहाँ पर matrix A है, उसकी characteristic equation की अगर मैं बात करूँ, let us say the square matrix A is having a characteristic equation like this. कोई matrix A थी, उसके लिए characteristic equation कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन इस टाइप की आती है तो बाय Cayley-Hamilton थ्योरम वी कैन से दैट द मैट्रिक्स दिस कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन इज सेटिस्फाइड द मैट्रिक्स ए इटसेल्फ अगर ये इक्वेशन मैट्रिक्स ए भी सेटिस्फाई करती है सो वी कैन पुट ए इंसटेड ऑफ लैम्डा हियर एंड ऑल्सो दिस इक्वेशन विल बी सेटिस्फाइड बाय Cayley-Hamilton थ्योरम हम इस टाइप का एक इक्वेशन ऑब्टेन कर सकते हैं बाय यूजिंग दिस कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन एंड बाय पुटिंग लैम्डा इज इक्वल टू द मैट्रिक्स ए इटसेल्फ तो यहाँ से इस एक्सप्रेशन से ए इनवर्स को फाइंड आउट हम इजीली कर सकते हैं सिंपली हम क्या करेंगे बोथ साइड्स पर ए इनवर्स को मल्टीप्लाई कर देंगे नाउ हियर इफ वी मल्टीप्लाई इफ वी प्री मल्टीप्लाई बाय ए ऑन बोथ साइड्स ऑफ इक्वेशन वी विल बी गेटिंग हियर ए इनवर्स इनटू ए क्यूब माइनस टू ए इनवर्स ए स्क्वायर प्लस थ्री ए इनवर्स ए माइनस फोर ए इनवर्स आई इज इक्वल टू जीरो टाइप की इक्वेशन बनेगी नाउ लेट अस सॉल्व दिस थिंग What will be a inverse a cube? A inverse a cube क्या होगा? A inverse इसे हम a into a square लिख सकते हैं. A inverse a will be what? It will be I. So this a inverse a cube comes out to be a square minus two. A inverse a square इसी तरह से हम लोग find out कर सकते हैं. This will be a inverse a into a. A inverse a by the properties of inverse we can write this I. I into a will give me I. So here I am having a. प्लस थ्री ए इनवर्स ए होता है आई एंड एनी मैट्रिक्स मल्टीप्लाइड बाय आइडेंटिटी गिव्स द मैट्रिक्स बैक सो यहाँ से ए इनवर्स नाउ इफ वी सॉल्व दिस इक्वेशन यहाँ पर ए इनवर्स की वैल्यू यहाँ से फाइंड आउट करें वी विल बी गेटिंग दिस टाइप ऑफ इक्वेशन हमारे पास मैट्रिक्स ए होगी
ए स्क्वायर हम लोग फाइंड आउट कर सकते हैं बाय मैट्रिक्स मल्टीप्लीकेशन, पुटिंग ऑल दीज वैल्यूज हियर वी कैन गेट ए इनवर्स. तो इन दिस वे वी कैन फाइंड आउट यूजिंग दिस केले हैमिल्टन थ्योरम, वी हैव फाउंड आउट इनवर्स ऑफ ए. सिमिलर मैनर में हम लोग ए रेस्ट पावर एम को भी एक्सपैंड कर सकते हैं, उसे हम एक्सप्रेस कर सकते हैं इन सम पावर्स, सम लीनियर पावर्स ऑफ, और यू कैन से लोअर पावर्स ऑफ ए. फॉर एग्जाम्पल अगर मुझे ए रेस्ट टू पावर 4 फाइंड आउट करना है, तो ए रेस्ट टू पावर 4 को मैं फर्दर ए क्यूब एंड ए स्क्वायर की टर्म्स में एक्सप्रेस कर सकती हूँ बाई यूजिंग दिस केले हैमिल्टन थ्योरम. तो हायर पावर्स ऑफ ए कैन बी रिड्यूस टू लोअर पावर्स, कैन बी एक्सप्रेस्ड इन टर्म्स ऑफ लोअर पावर्स बाई यूजिंग दिस केले हैमिल्टन थ्योरम. सो नाउ फॉर दिस एप्लीकेशन ऑफ दिस थ्योरम लेट अस सॉल्व सम ऑफ द प्रॉब्लम्स. Now our first problem is we are given a matrix A here and we have to find out the A inverse. A inverse ko find out karne ke liye sabse pehle hume characteristic equation find out karni hogi A ki. Because Kelly-Hamilton theorem states that every matrix satisfies its characteristic equation. So sabse pehle mujhe characteristic equation find out karni hai and the characteristic equation for this matrix A can be written as A minus lambda I determinant is equal to 0. This is the characteristic equation. यहाँ पर मैट्रिक्स ए एंड मैट्रिक्स आई की वैल्यू पुट करेंगे एंड देन द डिटर्मिनेंट विल बिकम लाइक दिस 2 माइनस लैम्डा माइनस 1 1 माइनस 1 2 माइनस 1 सॉरी दिस विल बी 2 माइनस लैम्डा एंड 1 दिस विल बी 1 माइनस 1 2 माइनस लैम्डा. सो दिस इज द डिटर्मिनेंट ए माइनस लैम्डा आई डिटर्मिनेंट. अब इस पर्टिकुलर इक्वेशन को सॉल्व करने के लिए मुझे इस डिटर्मिनेंट की वैल्यू को फाइंड आउट करना होगा. दिस इज अ थ्री ऑर्डर डिटर्मिनेंट, वी कैन ईजिली एक्सपैंड दिस by using the SARS rule or properties of determinant or by direct expanding. Is determinant ko expand karne ke baad hume polynomial milega lambda mein and that polynomial would look like this lambda cube minus 6 lambda square plus 9 lambda minus 4 equal to 0. So isse simply hum log solve kar sakte easily. This is a simple determinant. If you are facing any problem in expanding this or finding out the value of this, let me know in the comment section. Now, according to Kelly-Hamilton theorem, every matrix satisfies its own characteristic equation. Matrix A ke liye jo characteristic equation obtained hui, that is this, and matrix A will satisfy this equation. This means we can easily write that lambda ki jagah pe hum log yahan par A put kar sakte hain and this equation will be satisfied. So with this, we are having A cube minus 6a square plus 9a minus 4 is equal to 0. Now by using this type of equation, we can find out the inverse of A. Inverse of A find out karne ke liye main kya karungi? Equation 1 ko pre-multiply kar dete hain by A inverse. If I pre-multiply this equation 1 by A inverse, what we will be getting here is A inverse A cube minus 6a inverse A square plus 9a inverse A minus 4 A inverse I is equal to 0. Now, यहाँ पर एक चीज और ध्यान में रखनी है, because ये जो simple equation थी that was containing a scalar quantity. But जब हमने A को यहाँ पे satisfy करवाया, so this is a matrix equation and every term should be a matrix. तो यहाँ पर 4 की जगह पर 4i लिखेंगे, because 4i gives you the identity matrix. So because it is an identity matrix, तो यहाँ पर simply scalar लिखने की जगह हम लोग i लिखेंगे. After solving this, what we will be getting here is A inverse A cube. A inverse A cube ko simply solve kar sakte hain. This would be A inverse A into A square. This will be I into A square. A square ban jayega ye. Minus 6. This would be A. Now A inverse into A square ko agar hum log find out kare. So this can be written as A square ko hum A into A likh sakte hain. With this A inverse into A is I. And this will be A. And we know that A inverse A is equal to I. And A inverse into I, any matrix multiplied by identity matrix gives the matrix back. Simply इस equation को अब हम solve करेंगे. Matrix A we know that, matrix I भी हमें पता है. We just need to find out A square here, क्योंकि हम easily matrix multiplication से find out कर सकते हैं. So solving this equation, this will be 4A inverse is equal to A square minus 6A plus 9I, and A inverse यहाँ से we will be getting 1 by 4 into A square minus 6A plus 9i. So, yahan par simply identity matrix, matrix A and A square ki values ko put karenge, solve karenge, and then we will be getting A inverse out of this. Now, we have to find out A inverse. Simply, matrix multiplication se A inverse find out kar sakte hain. After matrix multiplication, simply agar is matrix multiplication ko dekhe, then we will be getting A square from here like this.
6 minus 5, 5. This will be minus 5, 6 minus 5. And third row would be 5 minus 5 and 6. So this is what we have a square. A ki value hume pata hai, I ki value pata hai, yahan par put kar dete hai. So A inverse would be 1 by 4 into A square is this. Minus 6 into A would be 2 minus 1, 1 minus 1, 2 minus 1, 1 minus 1, 2. And because yahan par A is a free order matrix. So for matrix addition and subtraction to be defined, we have to take here identity matrix as this. So just matrix addition and matrix multiplication ki help se, this A inverse would become, yahan simply is equation ko hum log solve karenge, then we will be getting A inverse as 1 by 4 into, the matrix would be 3, 1, minus 1, 1, 3, 1, and minus 1, 1, 3. So this is simply A inverse, A and I ki values put karke, matrix addition and subtraction ko solve karke, we are getting A inverse for this case. So using the Kelly-Hamilton theorem, we have find out the inverse of a matrix. Now our goal is to find out this particular expression in terms of linear polynomial in A. This we will be doing by using this particular equation. Kelly-Hamilton theorem ke according, this matrix has a particular characteristic equation, and that characteristic equation will be satisfied by the matrix itself. After the Kelly-Hamilton theorem, the matrix A is satisfying this type of equation. This equation ka use karke hum log is pure expression ko linear polynomial in A ki terms mein express kar denge. Now we need to express this polynomial in A in terms of a linear polynomial of A. So uske liye hum log kya use karne wale hain? We will use this type of equation. So hume kya karna hai? We have to try to create this type of equation from this expression. Is expression ke andar hum log is type ki ek equation form karenge, is type ka ek polynomial form karenge, because is polynomial ki value hume pata hai. So uske liye hum kya karte hain? From these terms we can take a cube common. So this would be a cube into a cube minus 6a square plus 9a minus 2a cube minus 12a square plus 23a. Is type ka agar main expression dekhu, to a cube minus 6a square plus 9a. Particular expression ki value main is equation se find out kar sakti hu. From this equation, a cube minus 6a square plus 9a will be equal to 4i. To iski jagah par main 4i likh sakti hu. If I write down 4i here, it can be written as 4i into a cube. 4i into a cube will become 4a cube, will be minus 2a cube plus minus 12a square plus 23i. We are just simplifying this above expression so as to get a linear polynomial in A. This expression ko is tarah se hum log simplify kar rahe hain ki ye jo equation hamare paas hai uska hum use kar sake. So this expression would become 2a cube minus 12a square plus 23a minus 9i. Now if I multiply this expression by 2, so hamare paas kis type ka ek expression banega? This would be 2a cube minus 12a square plus 18a minus 8i is equal to 0. Is type ka ek expression form ho jata. This particular expression ko maine 2 se multiply kiya, so I am getting this kind of expression. Now yahan par 2a cube minus 12a square hai, iski value hum yahan se find out kar sakte hain. So this would be 2a cube minus 12a square iske equal aa jayega, 8i minus 18a. Putting this value here, we will be getting 8i minus 18a plus 23a minus 9i. So we just have to solve this and we will be getting 5a minus 9. So is tarah se whole of this complicated expression is equal to a linear polynomial in A, which is 5a minus 9, sorry, 5a minus I. And ye cheez humne ki by using this Kelly-Hamilton theorem, jisse A ki jo bhi characteristic equation obtained hui thi, that was satisfied the matrix fact. So is particular expression ki help se humne kya kiya, whole of this expression is converted into a linear polynomial in A. Now let us move towards the next question. We are having a matrix A here. और हमें ये प्रूव करना है कि इस टाइप का जो एक्सप्रेशन है दैट कम्स आउट टू बी दिस बाय यूजिंग द मैट्रिक्स ए. नाउ यहाँ पर a4, a5, a6 इस टाइप की मैट्रिसेस को फाइंड आउट करना जो होगा वो कॉम्प्लिकेटेड बन जाएगा. इट विल बी अ लेंथी प्रोसेस. सो टू अवॉइड दैट वी विल बी यूजिंग हियर केले हैमिल्टन थ्योरम टू डू दिस.
मैट्रिक्स सेटिस्फाइज इट्स ओन कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन. तो अगर मेरे पास एक मैट्रिक्स ए है, इसकी कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन मुझे पता चल जाए, एंड दिस मैट्रिक्स विल सेटिस्फाई दैट इक्वेशन. एंड वो कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन यूज करके हम इस एक्सप्रेशन को सिंप्लीफाई कर सकते. फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल बी फाइंडिंग आउट द कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन फॉर दिस मैट्रिक्स ए. सॉल्विंग दिस, पुटिंग द वैल्यू ऑफ ए हेयर, वी विल बी गेटिंग, सॉरी, पुटिंग द वैल्यू ऑफ ए माइनस लैम्डा आई हेयर, वी विल बी गेटिंग 2 माइनस लैम्डा 1 1 0 1 माइनस लैम्डा. This would be 1, 1, 2 minus lambda. This determinant is equal to 0. Just have to solve this determinant here. Directly expand kar lete hain by using the column 1. So this would be 2 minus lambda into 1 minus lambda, 2 minus lambda. And this would be 1 into lambda minus 1. Just have to solve this equation. This would be 2 minus lambda into 1 minus lambda, 2 minus lambda. प्लस लैम्डा माइनस वन. पूरी इक्वेशन को अगर मैं फर्दर सॉल्व करती हूँ, देन आई विल बी गेटिंग दिस टाइप ऑफ एन इक्वेशन विच इज नोन एज द कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन ऑफ ए. एंड बाय केले हैमिल्टन थ्योरम वी नो दैट कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन इज सेटिस्फाइड द मैट्रिक्स ए इटसेल्फ. सो पुटिंग लैम्डा इज इक्वल टू ए हेयर, व्हाट वी गेट इज ए क्यूब माइनस फाइव ए स्क्वायर प्लस सेवन ए माइनस थ्री आई इज इक्वल टू जीरो. इस टाइप की एक इक्वेशन हमें मिली by the use of Cayley-Hamilton theorem. And इस equation का use करके हम इस polynomial को simplify करेंगे, and after simplifying it we will find out the value of this expression. इस type की terms की अगर मैं बात करूँ, तो इन terms में से I can take out a raised power 5 common. If I take out a raised power 5 common here, what I will be getting here is, this will be a cube minus 5a square plus 7a minus 3i. इस पर्टिकुलर इक्वेशन में से अगर मैं ए कॉमन ले लूँ, सो आई विल बी गेटिंग ए क्यूब माइनस फाइव ए स्क्वायर प्लस एट ए माइनस टू आई प्लस आई विल बी एज इट इज. नाउ वी नो हेयर दैट ए क्यूब माइनस फाइव ए स्क्वायर प्लस सेवन ए माइनस थ्री आई, दिस एक्सप्रेशन इज इक्वल टू नल मैट्रिक्स. तो यहाँ पर इसकी वैल्यू अगर मैं पुट कर दूँ, सो दिस विल बी ए रेज टू पावर फाइव इंटू जीरो प्लस. अब इस पर्टिकुलर मैट्रिक्स को, सॉरी, इस पर्टिकुलर एक्सप्रेशन को मुझे इस पर्टिकुलर एक्सप्रेशन में कन्वर्ट करना है. उसके लिए मैं क्या करूंगी, दिस विल बी ए क्यूब माइनस फाइव ए स्क्वायर. एट ए को मैं क्या लिख सकती हूँ, सेवन ए प्लस ए लिख सकते हैं. एंड माइनस टू आई को हम क्या लिख सकते हैं, माइनस थ्री आई प्लस आई. यहाँ पर सिंपली हमने टर्म्स को स्प्लिट अप किया है, सो दैट वी कैन क्रिएट दिस टाइप ऑफ एक्सप्रेशन आउट ऑफ द एक्सप्रेशन गिवन हेयर. सो हेयर इट विल बी ए इंटू, यहाँ पर ए क्यूब माइनस फाइव ए स्क्वायर प्लस सेवन ए एंड माइनस थ्री आई, दिस वुड बिकम जीरो एंड वी विल बी लेफ्ट विद ए प्लस आई मैट्रिक्स एज इट इज. आफ्टर सॉल्विंग दिस वी विल बी गेटिंग ए स्क्वायर प्लस ए प्लस आई. तो होल ऑफ दिस एक्सप्रेशन, लेट अस से दिस एक्सप्रेशन इज एक्स, होल ऑफ दिस एक्सप्रेशन एक्स हैज कन्वर्टेड टू अ सिंपल पॉलिनोमियल ए स्क्वायर प्लस ए प्लस आई. अब यहाँ पर इजिली हम लोग ए स्क्वायर की वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं, उसकी वैल्यू यहाँ पर पुट करेंगे एंड वी विल गेट द वैल्यू ऑफ दिस एक्सप्रेशन. सो दिस एक्सप्रेशन हेयर इज इक्वल टू ए स्क्वायर प्लस ए प्लस आई. लेट मी नेम दिस एक्सप्रेशन एज एक्स. सो बाय यूजिंग केले-हैमिल्टन थ्योरम वी कैन फाइंड आउट द वैल्यू फॉर दीज लॉन्ग एक्सप्रेशन. इस टाइप के अगर लॉन्ग एक्सप्रेशन हमारे पास आते हैं, सो बाय यूजिंग द केले-हैमिल्टन थ्योरम वी कैन ईजिली फाइंड देयर वैल्यूज. मुझे यहाँ पर ए स्क्वायर ऑब्टेन करना है. ए स्क्वायर वुड बी multiplying this matrix A two times, and by using this matrix multiplication we will be getting A square. Here is simple matrix multiplication and you can do it by yourself. Still, if you are facing any problem, let me know in the comment section. Simple matrix multiplication say this A square would come out to be 544 010 and 445. Matrix A hume pata hai, A square humne find out kiya. Now putting the value of A square, A and I will be there. The three order identity matrix, because A is a three order matrix, so यहाँ पर identity matrix will be of order 3. तो इन तीनों की values equation में put करते हैं, expression x would be equal to, and adding all these elements, all these corresponding elements, we will be getting matrix x as 855 would be 030 and 558. तो इस तरह से whole of this complicated expression we have converted it into a simpler expression, and a simpler expression mein a square ki value, a ki value and I ki value find out karne ke baad input ki to humare paas
पूरे एक्सप्रेशन की वैल्यू भी आ गई। नाउ वी मूव टूवर्ड्स अनदर टॉपिक विच इज आइगन वेक्टर्स और कैरेक्टरिस्टिक वेक्टर्स। व्हाट आर आइगन वेक्टर्स एंड हाउ डू वी फाइंड दीज कैरेक्टरिस्टिक वेक्टर्स। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आइगन वैल्यू इक्वेशन जो है दैट इज ए एक्स इज इक्वल टू लैम्डा एक्स, और वी कैन इक्वली लाइन equivalently write this equation as a minus lambda I into x is equal to 0. This is known as eigenvalue equation, and eigenvalue equation ki help se hum eigenvalues and eigenvectors bhi find out kar sakte hain. So we will be using this type of equation to find out the eigenvectors. Here this matrix x, x is a column matrix, theek hai, to ye ek non-zero matrix hogi, column matrix. This matrix is known as the eigenvector. Aur column matrix ko hum column vector bhi bol sakte hain. तो इस वजह से दिस नॉन जीरो कॉलम वेक्टर x इज नोन एज द आइगन वेक्टर विच वी हैव टू फाइंड आउट। जो भी प्रोसीजर होगा आइगन वेक्टर को फाइंड आउट करने का कॉरेस्पॉन्डिंग टू डिफरेंट आइगन वैल्यूज, उसके लिए हम लोग प्रॉब्लम्स डिस्कस करेंगे जहाँ पर हम लोग क्लियरली देखेंगे किस तरह से एक आइगन वेक्टर फाइंड आउट होता है फॉर अ कॉरेस्पॉन्डिंग आइगन वैल्यू। बट बिफोर दैट वी विल बी स्टडिंग अबाउट सम ऑफ द प्रॉपर्टीज रिलेटेड टू आइगन वेक्टर। द फर्स्ट प्रॉपर्टी हियर इज दैट द आइगन वेक्टर्स ऑफ अ मैट्रिक्स आर नॉट यूनिक। ऐसा नहीं है कि एक पर्टिकुलर मैट्रिक्स के पास एक पर्टिकुलर सेट ऑफ आइगन वेक्टर्स ही होगा। आइगन वेक्टर्स आर नॉट यूनिक। द नेक्स्ट प्रॉपर्टी इज इफ अ मैट्रिक्स इज हैविंग डिस्टिंक्ट आइगन वैल्यूज देन देयर आइगन वेक्टर्स विल फॉर्म अ लीनियरली इंडिपेंडेंट। फॉर एग्जाम्पल इफ वी आर हैविंग अ मैट्रिक्स ए, और एक मैट्रिक्स ए का जो भी ऑर्डर होगा उसके अकॉर्डिंग हमारे पास नंबर ऑफ आइगन वैल्यूज आएंगे। नाउ दीज आइगन वैल्यूज, लेट अस से वी आर हैविंग अ थ्री ऑर्डर मैट्रिक्स ए, उसकी तीन आइगन वैल्यूज हैं। These eigenvalues can be equal or unequal. यानी कि दो केसेस यहाँ पर हो सकते हैं, या तो ये सभी eigenvalues सेम हों, ठीक है, all the eigenvalues are equal, या फिर ये सभी eigenvalues एक दूसरे से बिल्कुल डिफरेंट हो, या फिर ये भी हो सकता है कि कोई भी दो eigenvalues सेम हो बट दे आर नॉट इक्वल टू द थर्ड eigenvalue। तो डिफरेंट डिफरेंट पॉसिबिलिटीज हो सकती हैं, बट यहाँ पर हमने एक ही पॉसिबिलिटी की बात की। अगर मैट्रिक्स की डिस्टिंक्ट आइगन वैल्यूज है, दैट मींस कि दिस टाइप ऑफ अ केस वी आर टॉकिंग ऑफ। यहाँ पर इफ अ मैट्रिक्स ए इज देयर, लेट अस से इट इज अ थ्री ऑर्डर मैट्रिक्स, उसकी थ्री आइगन वैल्यूज हैं, तीनों की तीनों आइगन वैल्यूज डिफरेंट है, देन इन दैट केस हर एक आइगन वैल्यू के कॉरेस्पॉन्डिंग हमें एक आइगन वेक्टर मिलेगा, एंड ऑल दीज आइगन वेक्टर्स विल बी लीनियरली इंडिपेंडेंट। All the eigenvectors are linearly independent. This means कि इन सभी eigenvectors में कोई भी relation exist नहीं करेगा, कोई भी linear relation हमें इन vectors के बीच में नहीं मिलेगा। So if a matrix is having distinct eigenvalues, then the eigenvectors of such matrix are linearly independent. This is a property satisfied by eigenvectors. तो यहाँ से हम लोग ये पता कर सकते हैं कि eigenvectors linearly independent होंगे या फिर नहीं। Now the next thing is if the eigenvalues are degenerate. Degenerate eigenvalues means equal eigenvalues. यानी कि इस टाइप का केस ले सकते हैं कि जब out of these three eigenvalues any two are equal or all the three are equal. जब more than one eigenvalues are equal to each other, then we say that eigenvalues are discrete. Discrete eigenvalues means basically equal eigenvalues. If eigenvalues of a matrix are degenerate, for example हमने एक matrix ए डिस्कस की थी इन द प्रीवियस लेक्चर, देयर वी फाउंड आउट दैट द आइगन वैल्यूज ऑफ अ मैट्रिक्स थ्री ऑर्डर मैट्रिक्स वर कमिंग आउट टू बी 115। तो यहाँ पर दो आइगन वैल्यूज सेम है एंड थर्ड आइगन वैल्यूज इज डिफरेंट। तो इन सभी आइगन वैल्यूज के कॉरेस्पॉन्डिंग हमारे पास थ्री आइगन वैक्टर्स मिलेंगे। इफ द आइगन वैल्यूज आर डीजनरेट देन द आइगन वैक्टर्स विल बी लीनियरली इंडिपेंडेंट और डिपेंडेंट। तो यहाँ पर इफ द आइगन वैल्यूज आर डिस्टिंक्ट देन हम डायरेक्टली ये बोल सकते हैं कि जो आइगन वेक्टर्स होंगे मैट्रिक्स के दे विल बी लीनियरली इंडिपेंडेंट। बट अगर आइगन वैल्यूज डीजनरेट आए, कोई भी दो आइगन वैल्यूज भी एटलीस्ट टू आइगन वैल्यूज आर इक्वल, देन इन दैट केस द आइगन वैल्यूज विल बी डीजनरेट, एंड उस केस में जो भी हमें आइगन वेक्टर्स मिलेगा कॉरेस्पॉन्डिंग टू ईच ऑफ द आइगन वैल्यूज, दोज आइगन वेक्टर्स विल बी लीनियरली इंडिपेंडेंट और डिपेंडेंट। ठीक है, दोनों केसेस वहां पर पॉसिबल होंगे। टू आइगन वेक्टर्स विल बी लीनियरली डिपेंडेंट इफ देयर इज अ रिलेशन बिटवीन देम। जैसे यहाँ पर अगर मैं ये लिख पाऊँ कि दीज आर द टू आइगन वेक्टर्स x1 एंड x2, x1 कैन बी रिटन एज ट्वाइस ऑफ x2, देयर एग्जिस्ट अ रिलेशन बिटवीन देम। तो अगर किन्हीं भी दो आइगन वेक्टर्स के बीच में कोई रिलेशन लीनियर रिलेशन एग्जिस्ट करता है, देन वी से दैट दीज टू आइगन वेक्टर्स आर लीनियरली डिपेंडेंट। तो
अगर आइगन वैल्यूज डीजनरेट हैं देन वी कैन नॉट डायरेक्टली से दैट आइगन वेक्टर्स विल बी लीनियरली डिपेंडेंट और डिपेंडेंट, बट अगर आइगन वैल्यूज डिस्टिंक्ट हैं देन आइगन वेक्टर्स आर श्योरली लीनियरली इंडिपेंडेंट। अब हमें देखना है कि किस केस में हमें लीनियरली इंडिपेंडेंट फैक्टर्स मिलेंगे एंड किस केस में हमें लीनियरली डिपेंडेंट फैक्टर्स मिलेंगे। वी आर हैविंग दिस टाइप ऑफ एन इक्वेशन ए माइनस लैम्डा आई एक्स इज इक्वल टू जीरो। इसे हम इस तरह से मैट्रिक्स की फॉर्म में भी लिख सकते हैं, दिस इज द जनरल आइगन वैल्यू इक्वेशन। इस आइगन वैल्यू इक्वेशन में हम लैम्डा की वैल्यू पुट करेंगे, तो इफ वी पुट वैल्यूज ऑफ लैम्डा हियर वी विल बी गेटिंग सम इक्वेशंस। फॉर एग्जांपल अगर यहाँ पर लैम्डा की वैल्यू लेट अस से 1, 2 and 3 है, तो इफ आई पुट दीज थ्री वैल्यूज हेयर लेट अस से वी आर हैविंग अ मैट्रिक्स ए जो कि थ्री ऑर्डर मैट्रिक्स है एंड इट इज सच दैट यहाँ पर जो आइगन वैल्यूज आई हैं दीज आर 1, 2 and 3। तो अगर इन आइगन वैल्यूज को मैं इस पर्टिकुलर आइगन वैल्यू इक्वेशन में पुट करती हूँ देन आई विल बी गेटिंग थ्री इक्वेशंस हेयर, ए माइनस आई इंटू एक्स इज इक्वल टू जीरो, ए माइनस 2i इंटू एक्स इज इक्वल टू जीरो एंड ए माइनस 3i इंटू एक्स इज इक्वल टू जीरो। तो इस टाइप से हमें तीन इक्वेशंस मिलेंगी। तो जितनी भी आइगन वैल्यूज होंगी एक पर्टिकुलर मैट्रिक्स की उतनी ही इक्वेशंस हमें यहाँ पर ऑब्टेन होगी। नाउ दीज इक्वेशन कैन बी सेम और डिफरेंट, यानी कि यहाँ पर ऑल द आइगन वैल्यूज जो भी हमने यहाँ पर एग्जाम्पल लिया यहाँ पर जितनी भी आइगन वैल्यूज थी ऑल वर डिस्टिंक्ट दे वर डिफरेंट, इस वजह से यहाँ पर हमारे पास तीन डिफरेंट इक्वेशंस आए। अगर आइगन वैल्यूज वर इक्वल टू 1, 1, 5 इस तरह की आइगन वैल्यूज होती तो मेरे पास सिर्फ दो ही इक्वेशन यहाँ फॉर्म होती। इफ आई पुट दीज आइगन वैल्यूज इन दिस आइगन वैल्यू इक्वेशन देन आई विल बी गेटिंग ओनली टू इक्वेशंस हियर। तो जब भी हम लोग आइगन वैल्यूज रखते हैं एक आइगन वैल्यू इक्वेशन में टू फाइंड आउट द आइगन वेक्टर्स, उसके लिए हमारे पास फॉर एवरी आइगन वैल्यू वी आर हैविंग अ इक्वेशन आउट ऑफ दिस एंड जितनी भी इक्वेशंस हमें मिलती हैं बाय पुटिंग ऑल द आइगन वैल्यूज हियर एंड द नंबर ऑफ इक्वेशन देयर डिपेंड्स अपॉन वेदर द आइगन वैल्यूज आर डिस्टिंक्ट और दे आर इक्वल। तो यहाँ पर आइगन वैल्यू इक्वेशन में आइगन वैल्यूज पुट करने के बाद हमारे पास कुछ इक्वेशंस ऑब्टेन होती हैं एंड डिपेंडिंग अपॉन द नंबर ऑफ दीज इक्वेशंस वी कैन फाइंड आउट वेदर दीज आइगन वेक्टर्स वुड बी लीनियरली इंडिपेंडेंट और डिपेंडेंट। अगर नंबर ऑफ डिस्टिंक्ट इक्वेशंस इज इक्वल टू ऑर्डर ऑफ द मैट्रिक्स देन आइगन वेक्टर्स वुड बी लीनियरली डिपेंडेंट। इस मैट्रिक्स इक्वेशन इफ दिस इज अ मैट्रिक्स इक्वेशन फॉर द मैट्रिक्स ए, तो यहाँ पर इस इक्वेशन की हेल्प से लैम्डा की वैल्यूज पुट करने के बाद हमें कुछ इक्वेशंस ऑब्टेन होंगी इस टाइप की कुछ। अगर नंबर ऑफ डिफरेंट इक्वेशंस इज इक्वल टू ऑर्डर ऑफ ए, जितना भी ऑर्डर होगा ए का दैट ऑर्डर इक्वल्स द नंबर ऑफ डिफरेंट इक्वेशंस देन श्योरली हम लोग ये कह सकते हैं इन आइगन वैल्यूज के कॉरेस्पॉन्डिंग जो भी आइगन वेक्टर्स हमें मिल रहे हैं ऑल विल बी लीनियरली डिपेंडेंट। नाउ फॉर एग्जाम्पल इन दिस केस अगर मैं फर्स्ट केस की बात करूँ तो we have taken the matrix A to be the matrix of order 3. Three order की matrix थी, three distinct यहाँ पर eigenvalues हमें मिली and उसके corresponding we are having three distinct equations. So number of equation here is 3 and the order of A is also 3. So number of distinct equation and order of the matrix both are same. So इस case में हम लोग surely कह सकते हैं कि ये जो भी eigenvectors हमें obtain होंगे x1, x2 and x3 all will be linearly dependent, there will be some or the other relation between these vectors. Now we are having this second property. In the second case, kya hoga ki agar humare paas number of distinct equations are less than the order of A, then the eigenvectors would be linearly independent. For example, case second mein humne liya ki if A is a matrix of order 3 and uski eigenvalues is tarah se aa rahe hain, the eigenvalues are not distinct, they are degenerate, देन इस केस में हमारे पास दो ही डिफरेंट आइगन वैल्यूज इक्वेशंस ऑब्टेन होंगी। ऑर्डर ऑफ ए इज 3 बट द नंबर ऑफ डिस्टिंक्ट इक्वेशंस ऑब्टेन्ड हियर आर 2। नंबर ऑफ डिस्टिंक्ट इक्वेशंस इज लेस देन द ऑर्डर ऑफ ए, हेंस यहां पर इस केस में हम श्योरली बोल सकते हैं कि यहां पर जो भी दो वेक्टर्स हमें मिलेंगे x1 एंड x2 कोरिस्पोंडिंग टू दीज आइगन वैल्यूज 1 एंड 5 दीज x1 एंड x2 वेक्टर्स वुड बी लीनियरली इंडिपेंडेंट। So these are the two conditions from which we can check whether the eigenvectors of a particular matrix would be linearly independent or dependent. And eigenvectors linearly dependent होंगे या independent होंगे वो हम eigenvalues से भी पता कर सकते हैं कि eigenvalues distinct हैं या फिर degenerate हैं।
Now the next property of the eigenvectors satisfy are that eigenvectors of a symmetric matrix, Hermitian matrix and unitary matrix corresponding to different eigenvalues are orthogonal. For example, यहाँ पर हमने दो examples लिए थे. We were having a matrix A such that तीन eigenvalues उसकी exist करती हैं 1, 3 and 2 and in the other case it was having two eigenvalues equal. तो यहाँ पर क्या है, if A is symmetric, Hermitian or unitary matrix, इन तीनों में से कोई भी matrix होती है matrix A, then different eigenvalues के corresponding जो भी different eigenvectors हैं, all these eigenvectors would be orthogonal to each other. तो अगर इस type की matrix exist करती है, symmetric matrix, Hermitian matrix or unitary matrix, तो उस केस में अगर हम लोग eigenvectors find out करते हैं, then corresponding to different eigenvalues, these eigenvectors would be orthogonal. So in this case, we can write this relation x1 dagger x2 is equal to 0, x2 dagger x3 is equal to 0, x1 dagger x3 is equal to 0, this type of relation. If A here is a symmetric Hermitian or unitary matrix, A x square matrix hai of order 3, let us say, and if it is a Hermitian matrix and uski eigenvalues, 3 eigenvalues hai, distinct eigenvalues hai, so distinct eigenvalues ke corresponding jo bhi eigenvectors hai, they are orthogonal to each other. Now we have normalized vectors. If we have a column matrix, or it can be written as a vector also. Let us say we are having a vector A here. Ek vector A agar hai, it can be written like this, AI cap, BJ cap plus CK cap. And this particular vector ko main column matrix ki form mein is tarah se represent kar sakti hu. To yahan par chahe main column matrix bolu ya ek vector bolu, both will be the same thing because a vector can be represented in terms of a column matrix. तो यहाँ पर हमारे पास एक वेक्टर ए है जो कि नॉर्मलाइज नहीं है, यानी कि इट इज नॉट सेटिस्फाइंग दिस प्रॉपर्टी ए डैगर ए इज इक्वल टू आई. तो इस पर्टिकुलर वेक्टर को मुझे नॉर्मलाइज्ड वेक्टर में कन्वर्ट करना है, तो मैं क्या करूंगी, एक वेक्टर ए को एक क्वांटिटी एक्स से डिवाइड कर दूंगी एंड दैट क्वांटिटी एक्स विल बी द मैग्नीट्यूड ऑफ दिस वेक्टर ए. यहाँ पर वेक्टर ए है, वेक्टर ए का जो भी मैग्नीट्यूड होगा, क्योंकि इस वेक्टर के एलिमेंट्स हो सकते हैं वो कॉम्प्लेक्स हो सकते हैं, इस वेक्टर ए का मैग्नीट्यूड अगर मैं फाइंड आउट करूं, सो दिस विल बी मैग्नीट्यूड ऑफ ए स्क्वायर प्लस मैग्नीट्यूड ऑफ बी स्क्वायर प्लस मैग्नीट्यूड ऑफ सी स्क्वायर. यहाँ पर ए बी सी कैन बी कॉम्प्लेक्स नंबर्स, इस वजह से यहाँ पर हमने मैग्नीट्यूड लिया एंड दिस इज 1/2. तो एक नॉर्मल वेक्टर हम लोग कैसे कंस्ट्रक्ट करते हैं, एक यूनिट वेक्टर और नॉर्मल वेक्टर कैसे कॉन्स्टिट्यूट करते हैं, इफ वी आर हैविंग अ वेक्टर ए, तो इस वेक्टर को उसके मैग्नीट्यूड से डिवाइड कर दूं, देन वी विल बी गेटिंग अ नॉर्मलाइज्ड वेक्टर ए. तो सेम थिंग यहाँ पर करेंगे, एक कॉलम मैट्रिक्स है, कॉलम मैट्रिक्स को इस पर्टिकुलर क्वांटिटी एक्स जो कि मैग्नीट्यूड है वेक्टर ए का, तो इस मैग्नीट्यूड से डिवाइड कर देंगे हर एक एलिमेंट को, ए के हर एक एलिमेंट को, देन वी विल बी गेटिंग अ वेक्टर हियर, दिस इज वेक्टर बी विच इज अ नॉर्मलाइज्ड वेक्टर ऑफ. तो किसी भी वेक्टर को नॉर्मलाइज्ड वेक्टर में कन्वर्ट करने के लिए हम क्या करेंगे, हर एक एलिमेंट को उसके मैग्नीट्यूड से डिवाइड कर देंगे. If we talk about eigenvectors, then we always find normalized eigenvectors. जब भी हम eigenvectors find out करते हैं, then we find out the normalized eigenvectors. So if we are having any arbitrary vector, तो उसे normalized vector में convert करने के लिए उसके सभी elements को मैं उसके magnitude से divide कर दूंगी, तो we will be getting another vector which is known as normalized vector. So now let us solve some of the problems related to eigenvalues and eigenvectors and see how to find out the eigenvectors for a particular square matrix. So let us say we are having here a matrix A. This is a matrix A which is a 3-order matrix. So in this case we need to find out the eigenvalues and the corresponding eigenvectors. First of all, hame ye cheez pata honi chahiye ki eigenvectors are found for some eigenvalues. They are found corresponding to some of the eigenvalues. एक पर्टिकुलर आइगन वैल्यू के कॉरेस्पॉन्डिंग हम लोग एक आइगन वेक्टर फाइंड आउट करते हैं. नेक्स्ट, फर्स्ट ऑफ ऑल वी हैव टू फाइंड आउट द आइगन वैल्यूज, तो वी नीड कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन टू फाइंड आउट द आइगन वैल्यूज ऑफ ए. तो कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन इज लुकिंग लाइक दिस, ये कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन है फॉर दिस मैट्रिक्स ए एंड इन दिस इक्वेशन यहाँ पर ए माइनस लैमडा आई मैट्रिक्स हम लोग फाइंड आउट कर सकते हैं. मैट्रिक्स ए हमें पता है आइडेंटिटी मैट्रिक्स ऑफ ऑर्डर 3 वी विल बी यूजिंग हियर बिकॉज ए इज ऑफ ऑर्डर 3. A minus lambda I का determinant simply find out करें, so this will come out to be this. अब इस determinant की value को find out करना है, so as to find out the values of lambda. इस determinant को हम तो simply properties की help से या फिर direct expanding की help से इस determinant की अगर value find out करें, so this value will come out to be this. So it will have when
this determinant is expanded, it will be having this type of factor. In factors ko jab humne 0 ko equate kiya, then we are getting these three values of eigen values. So order 3 ki matrix thi and uske corresponding there are three eigen values, and we can say that these three eigenvalues are distinct. Ye sabhi eigenvalues ek dusre se different hai. Now we need to find out the eigenvectors of A. Is matrix A ke jo bhi eigenvectors honge, they will be corresponding to each of these eigenvalue lambda. Yani ki yahan par hame three eigenvalues obtain hui hai. Corresponding to each of this eigenvalues, we will be finding out a eigenvector. Lambda is equal to 3, lambda is equal to 2 and lambda is equal to 5. Tino cases mein अलग अलग हमारे पास आइगन वेक्टर्स ऑप्टेन होंगे. तो उन आइगन वेक्टर्स को हम कैसे ऑप्टेन करेंगे, वी विल बी यूजिंग आइगन वैल्यू इक्वेशन हियर. तो जब भी हमें किसी मैट्रिक्स के आइगन वेक्टर्स फाइंड आउट करने हैं, देन वी यूज द आइगन वैल्यू इक्वेशन विच इज दिस. दिस इज द आइगन वैल्यू इक्वेशन. इस आइगन वैल्यू इक्वेशन में मैट्रिक्स ए हमें पता है, मैट्रिक्स आई भी हमें पता है, लैम्डा यानी कि आइगन वैल्यूज जो है मैट्रिक्स की वो हमें हमने डिटर्मिन कर ली है, एंड we just need to find out this vector x, this column matrix x we need to find out. This column vector x, which is a non-zero matrix, this will be the eigenvector for this matrix A corresponding to a particular eigenvalue lambda. So x ka jo bhi non-zero solution hoga, that will be the eigenvector corresponding to lambda. So sabse pehle is eigenvalue equation mein hum log values put kar dete hain. So A minus lambda hai matrix, hum log find out kar sakte hain easily, and this matrix comes out to be this x मैट्रिक्स, जो कि हमारे आइगन वेक्टर्स हैं जिन्हें हमें फाइंड आउट करना है. दे विल बी अ कॉलम मैट्रिक्स. x जो है वो एक कॉलम मैट्रिक्स है. इट विल बी हैविंग थ्री वैल्यूज हियर, थ्री वेरिएबल्स x1 एंड x2 x3. यहां पर हमने मान लिया कि x की जो भी नॉन जीरो वैल्यूज आएंगी, दीज आर रिप्रेजेंटेड बाय x1 x2 एंड x3. दिस इज द नल मैट्रिक्स. तो बिकॉज़ यहां पर a माइनस लैम्डा आई इनटू x मैट्रिक्स को जब हम मल्टीप्लाई करेंगे, यहां पर एक कॉलम मैट्रिक्स आएगी. तो यहाँ पर जीरो मैट्रिक्स इज अ कॉलम मैट्रिक्स. नाउ डिफरेंट डिफरेंट आइगन वैल्यूज के कॉरेस्पॉन्डिंग डिफरेंट आइगन वेक्टर्स फाइंड आउट करने के लिए हम क्या करेंगे, आइगन वैल्यूज की जो भी वैल्यू हमारे पास आई है, वी विल पुट हियर. वी आर हैविंग थ्री आइगन वैल्यूज एंड कॉरेस्पॉन्डिंग टू दैट वी विल बी हैविंग थ्री आइगन वेक्टर्स. वही थ्री आइगन वेक्टर्स हमें फाइंड आउट करने. तो सबसे पहले हम लोग लैम्डा इज इक्वल टू 2, यानी कि आइगन वैल्यू 2 के कॉरेस्पॉन्डिंग आइगन वेक्टर फाइंड आउट करते हैं. If eigenvalue lambda is equal to 2, so by using this eigenvalue equation, हम क्या करेंगे? इस eigenvalue equation 1 में lambda की ये value 2 put कर देंगे. If we put here lambda is equal to 2 in these three diagonal elements, then this particular matrix will become this matrix. यहाँ पर 3 minus 2 1, 2 minus 1 sorry 2 minus 2 0 and 5 minus 2 3. So these diagonal entries will change and off diagonal elements will remain as it is. So ye matrix, this matrix reduces to this matrix when we put the value of lambda as 2, and baki dono matrices as it is rahengi in the eigenvalue equation. Now yahan par ye jo system hai, ek matrix equation bana hamare paas. This is a matrix equation. Is matrix equation ko solve karke mujhe x1 x2 and x3 ki value find out karni hai, because this matrix x is the eigenvector corresponding to lambda. And lambda is equal to 2 के लिए जो भी आइगन वेक्टर होगा, that is given by this particular vector. तो इस particular column matrix की value हमें find out करनी है. सबसे पहले हम क्या करेंगे, by multiplying these two matrices, हम लोग equations obtain करेंगे. इस matrix equation को फिर से system of linear equations में convert करेंगे. Now here, for converting this matrix equation to the system of linear equations, हम क्या करेंगे, 3 rows है यहाँ पर, 3 rows से हमें 3 equations मिलनी चाहिए, but in this case रो 2 एंड रो 3 से हमें सेम इक्वेशन मिल रही है, विच इज दिस टाइप ऑफ इक्वेशन. इस इक्वेशन को अगर मैं फर्दर सॉल्व करूं, दिस विल गिव मी x3 इज इक्वल टू 0. तो थर्ड इक्वेशन से भी सॉरी थर्ड रो से भी हमें x3 इज इक्वल टू 0 इक्वेशन मिल रही है, सेकंड रो से भी सेम इक्वेशन मिल रही है, एंड दिस फर्स्ट रो इज गिविंग मी अनदर इक्वेशन. तो वी आर गेटिंग इनडायरेक्टली टू डिस्टिंक्ट इक्वेशंस. अब इन दोनों इक्वेशंस को हमें सॉल्व करना है टू फाइंड आउट द वैल्यूज ऑफ x1 x2 एंड x3. वो हम कैसे कर सकते हैं, सिंपली किसी भी मेथड से हम इन दोनों इक्वेशंस को सॉल्व कर सकते हैं. तो यहाँ पर जो मैंने मेथड लगाया वो ये था कि वी कैन राइट दिस डाउन एज x1 डिवाइडेड बाय द कोफिशिएंट्स ऑफ x2 एंड x3 1 0 4 एंड 6, देन इट विल बी इक्वल टू माइनस x2. इस टाइप का जो मेथड है हम लोग अर्लियर क्लासेस में पढ़ते हैं सॉल्व द सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशन.
माइनस एक्स टू के नीचे हम एक्स वन एंड एक्स थ्री के कोफिशिएंट्स लिखेंगे, दिस विल बी 104 एंड 6, एंड दिस विल बी इक्वल टू एक्स थ्री डिवाइडेड बाय इट्स कोफिशिएंट्स डिवाइडेड बाय द कोफिशिएंट्स ऑफ एक्स वन एंड एक्स टू, सो दिस विल बी 1010. सो वी विल बी गेटिंग हेयर, अगर मैं इसे सॉल्व करूँ तो मेरे पास एक और इक्वेशन आएगी, दिस विल बी एक्स वन बाय सिक्स माइनस एक्स टू बाय सिक्स एंड दिस विल बी एक्स थ्री बाय जीरो. तो यहाँ से अगर मैं सिक्स को कॉमन ले लूँ, सिक्स को कॉमन लेने के बाद हमारे पास दिस इक्वेशन विल रिड्यूस टू दिस टाइप ऑफ इक्वेशन. ठीक है, नाउ एक्स वन बाय वन, एक्स टू बाय माइनस वन, एक्स थ्री बाय जीरो. यहाँ से एक्स वन एक्स टू एक्स थ्री की वैल्यू फाइंड आउट करने के लिए मैंने इन सभी को एक कॉन्स्टेंट के इक्वेट कर दिया. नाउ वी विल फाइंड द वैल्यूज ऑफ एक्स वन एक्स टू एंड एक्स थ्री इन टर्म्स ऑफ के हेयर. इन सभी इक्वेशंस को इक्वेट करते हैं, देन वी विल गेट एक्स वन इज इक्वल टू के, वन की वैल्यू हमें के मिल रही है, एक्स टू की वैल्यू वी आर गेटिंग माइनस के एंड एक्स थ्री एज जीरो. एक्स वन एक्स टू एक्स थ्री की वैल्यू अगर हमें मिल गई, सो वी कैन पुट दीज वैल्यूज इन दिस पर्टिकुलर वेक्टर एक्स एंड वी विल बी गेटिंग आइगन वेक्टर कॉरेस्पॉन्डिंग टू लैम्डा इज इक्वल टू टू. द वैल्यूज ऑफ एक्स वन एक्स टू एंड एक्स थ्री आर दिस, सो द आइगन वेक्टर कॉरेस्पॉन्डिंग टू दिस आइगन वैल्यू टू इज दिस. यहाँ से के को कॉमन निकाल लेते हैं, सो दिस विल बी द फाइनल आइगन वेक्टर कॉरेस्पॉन्डिंग टू आइगन वैल्यू टू. सिमिलर मैनर में हम लोग आइगन वैल्यू थ्री एंड आइगन वैल्यू फाइव के कॉरेस्पॉन्डिंग भी आइगन वेक्टर्स फाइंड आउट कर सकते हैं. वट वी नीड टू डू हेयर इज, नाउ हमारे पास जो सेकेंड आइगन वैल्यू है दैट इज आइगन वैल्यू लैम्डा इज इक्वल टू थ्री. लैम्डा इज इक्वल टू थ्री के लिए आइगन वेक्टर फाइंड आउट करने के लिए वी विल बी यूजिंग दिस आइगन वैल्यू इक्वेशन. इस टाइप की ये जो आइगन वैल्यू इक्वेशन है, आइगन वैल्यू इक्वेशन में आइगन वैल्यू की वैल्यू मैं पुट कर दूंगी, लैम्डा इज इक्वल टू थ्री इस इक्वेशन में पुट करूंगी, एंड दिस इक्वेशन वन विल बी कन्वर्टेड टू दिस टाइप ऑफ इक्वेशन. तो लैम्डा इज इक्वल टू थ्री के लिए जो आइगन वैल्यू इक्वेशन है दैट इज दिस. For each of these lambdas, we are getting an eigenvalue equation. उस eigenvalue equation को मुझे solve करना है to get the value of that eigen vector corresponding to the particular eigen value. So lambda is equal to 3 के लिए जो eigenvalue equation है that is this. इस equation को फिर से solve करना है, this is a matrix equation. इसके rows और columns को multiply करने के बाद we are getting here two equations. इन दोनों को जब solve करेंगे तो हमारे पास two equations आएंगी. When we will solve this, we are getting again an equation which is 2x3 is equal to 0. हमने क्या किया, इन तीनों इक्वेशंस का यूज करके हमें x1, x2 एंड x3 की वैल्यूज को फाइंड आउट करना है. बट वी कैन यूज ओनली दीज टू इक्वेशंस ऑल्सो. मैंने यहाँ पर देयर डिफरेंट मेथड्स टू फाइंड आउट द वैल्यूज ऑफ x1, x2 एंड x3. वी कैन यूज एनी ऑफ द मेथड टू फाइंड आउट x1, x2 एंड x3. तो यहाँ पर मैं तीनों इक्वेशंस का यूज ना करके सिर्फ टू इक्वेशंस का यूज करूंगी, फर्स्ट एंड सेकेंड इक्वेशन. फाइंड आउट द वैल्यूज ऑफ x1, x2 एंड x3 आउट ऑफ दीज टू इक्वेशंस. यहाँ पर हम लोग ये मेथड लगाएंगे, x1 डिवाइडेड बाय कोएफिशिएंट्स ऑफ x2 एंड x2, x3 विल बी रिटन हियर एंड देन दिस विल बी x2 डिवाइडेड बाय द कोएफिशिएंट्स ऑफ x1 एंड x3, देन x3 डिवाइडेड बाय कोएफिशिएंट्स ऑफ x1 एंड x2. तो इस तरह से हमारे पास ये पर्टिकुलर इक्वेशन आ गई. इस पर्टिकुलर इक्वेशन को सॉल्व करते हैं, देन वी आर अगेन गेटिंग दिस टाइप ऑफ इक्वेशन. नाउ x1, x2 एंड x3 की वैल्यू फाइंड आउट करने के लिए हम क्या कर देते हैं, हम एक इन सबको एक कांस्टेंट टर्म के इक्वेट करेंगे, एंड दिस टाइम आई हैव टेकन दिस कांस्टेंट टर्म टू बी k बाय 10, सो दैट की यहाँ से 10 का फैक्टर एलिमिनेट हो जाए. तो अगर मैं इन तीनों इक्वेशंस को k बाय 10 के इक्वल पुट कर दूँ, देन वी विल बी गेटिंग x1, x2 एंड x3 एज दिस. तो x1 की वैल्यू k एंड x2, x3 की वैल्यू 0 आ रही है. Putting these values in the column matrix x is equal to x1, x2 and x3. Basically x1, x2, x3 ही हमारा आइगन वेक्टर होता है. तो x1, x2, x3 की वैल्यू हमने फाइंड आउट की बाई यूजिंग द आइगन वैल्यू इक्वेशन एंड द आइगन वैल्यू. तो हमारे पास द आइगन वेक्टर कॉरेस्पॉन्डिंग टू लैम्डा इज इक्वल टू 3 कम्स आउट टू बी दिस. तो यहाँ से एक चीज और नोटिस करने वाली है कि यहाँ पर k जो है दैट इज एनी कॉन्स्टेंट, इट इज एनी नंबर. ठीक है, तो k की डिफरेंट डिफरेंट वैल्यूज को अगर हम यहाँ पर पुट करते हैं, देन वी कैन गेट डिफरेंट आइगन वेक्टर्स. तो यहाँ से ये चीज भी प्रूव हो जाती है दैट द आइगन वेक्टर्स कॉरेस्पॉन्डिंग टू आइगन वैल्यू आर नॉट यूनिक, क्योंकि यहाँ पर k की डिफरेंट डिफरेंट वैल्यूज से हमारे पास इनफाइनाइटली मेनी आइगन वेक्टर्स ऑब्टेन हो सकते हैं. तो एक पर्टिकुलर मैट्रिक्स के केस में जो भी हम लोग आइगन वेक्टर्स फाइंड आउट कर रहे हैं, दीज आइगन वेक्टर्स आर नॉट यूनिक. जिस तरह से हमने लैम्डा इज इक्वल टू 3 एंड लैम्डा इज इक्वल टू 2 के लिए आइगन वेक्टर्स फाइंड आउट किए, सेम प्रोसीजर से हम लैम्डा इज इक्वल टू 5 के लिए आइगन वेक्टर्स फाइंड आउट करेंगे.
Now for lambda is equal to 5, we will be again using this equation. This particular equation mein lambda ki value ko 5 put karenge. And then we will be solving this equation to find out the values of x1, x2 and x3. This particular eigenvalue equation mein, agar lambda ko 5 put karte hain, then this matrix A will change and whole of this equation will become this type of equation. So lambda is equal to 5 ke liye, the eigenvalue equation used here is this type of equation. Ab is equation se हम लोग इन दोनों मैट्रिसेस को मल्टीप्लाई करेंगे ताकि हमें एक सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशंस मिल जाए. नाउ इन दिस केस वी आर गेटिंग ओनली टू इक्वेशंस आउट ऑफ दिस मैट्रिक्स इक्वेशन. दिस फर्स्ट इक्वेशन इज दिस, सेकंड इक्वेशन इज दिस. इन दोनों इक्वेशन का यूज करके वी कैन फाइंड आउट इनफाइनाइटली मेनी वैल्यूज ऑफ x1, x2 एंड x3. यूजिंग दिस मेथड हियर, x1 डिवाइडेड बाय द कोफिशिएंट्स ऑफ x2 एंड x3, 1 minus 3, 4 एंड 6, इट इज इक्वल टू minus x2 डिवाइडेड बाय कोफिशिएंट्स ऑफ x1 and coefficients of x3. Similarly, it is equal to x3 divided by the coefficients of minus 2, 0, 1 and minus 2. This type ka jo method hai system of linear equations ko solve karne ka, wo hum earlier classes mein discuss karte. This is not only one method. In dono equations ko solve karke x1, x2 and x3 ki values ko find out karna, there can be many different methods for that. Abhi pichle kuch classes mein humne ye इस टाइप के लीनियर इक्वेशंस को सॉल्व करने के डिफरेंट मेथड्स भी देखे थे. रैंक मेथड का यूज करके, मैट्रिक्स मेथड का यूज करके, डिटरमिनेंट्स का यूज करके, तो वो सभी मेथड भी हम लोग यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं टू सॉल्व दिस सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशन. तो बेसिकली किसी भी मेथड से हमें एक्चुअल में x1, x2 एंड x3 की वैल्यूज फाइंड आउट करनी है. नाउ दिस विल बी x1 डिवाइडेड बाय 6 प्लस 12, दिस विल बी 18, विल बी माइनस x2 बाय माइनस 12 एंड दिस विल कम आउट टू बी 6. यहाँ से अगर मैं 6 कॉमन ले लूँ, तो आफ्टर टेकिंग 6 कॉमन वी कैन से दैट दिस इक्वेशन रिड्यूसेस टू दिस इक्वेशन. एंड यहाँ पर x1, x2 एंड x3 वैल्यूज को फाइंड आउट करने के लिए आई हैव सपोज दैट होल ऑफ दिस इक्वेशन इज इक्वल टू अ कॉन्स्टेंट k. यहाँ पर मैं ये सपोज करके चलती हूँ कि x1, x2 एंड x3 से इन्वॉल्व होने वाली ये जो इक्वेशन हैं ऑल आर इक्वल टू सम कॉन्स्टेंट k. कॉन्स्टेंट के की टर्म्स में यहाँ से इसे सॉल्व करके आई एम गेटिंग x1, x2 एंड x3 लाइक दिस. तो द आइगन वेक्टर कॉरेस्पॉन्डिंग टू लैम्डा इज इक्वल टू 5 बिकम्स, द आइगन वेक्टर इज बेसिकली x1, x2 एंड x3. x1, x2, x3 की वैल्यू फाइंड आउट करने के बाद इस पर्टिकुलर मैट्रिक्स में पुट करते हैं, देन वी विल बी गेटिंग द आइगन वेक्टर कॉरेस्पॉन्डिंग टू लैम्डा इज इक्वल टू 5 एंड दिस वुड कम आउट टू बी दिस. तो यहाँ से भी लैम्डा इज इक्वल टू 5 के कॉरेस्पॉन्डिंग भी जो हमने आइगन वेक्टर फाइंड आउट किया, that is also not unique. क्योंकि यहाँ पर k एक number है, different different values of k के लिए हमें different eigen vectors मिल सकते हैं. तो question से हमें ये भी clear हो गया कि किस तरह से हमें eigen value equation का use करके and eigen values का use करके एक particular eigen value के corresponding eigen vectors find out करने हैं. And we have also proved here that the eigen vectors corresponding to a particular eigen value are not unique. So let us solve one more problem related to this, जहाँ पर हम लोग फिर से eigenvectors find out करेंगे. The next problem here is we are again given a matrix. This is again a 3x3 matrix. And this 3x3 matrix में हमें eigenvalues and eigenvectors find out करने हैं. जब भी हमें eigenvectors find out करने होंगे, उससे पहले मुझे eigenvalues के बारे में पता होना चाहिए, because each eigenvector is found corresponding to some or the other eigen values. So eigen values ko find out karne ke liye we need to have the characteristic equation. Ek particular matrix A ke liye jo characteristic equation hoti hai, that is this type of equation. A minus lambda I determinant is equal to 0. Yahan se hum log is type ka ek determinant obtain kar sakte hain in terms of eigen value lambda. Type ka jo determinant hai, ise hume further solve karna hai. Is determinant ko hum log directly expand kar sakte hain aur properties ki help se kisi dusre determinant mein, simpler determinant mein reduce karke fir se expand kar sakte hain. To find out the value of this determinant. So, इस type का determinant को अगर हम लोग simply solve करते हैं, then we get this type of equation in terms of lambda. तो ये हमारी characteristic equation आ गई for this matrix. इस characteristic equation को, ये cubic equation है, इस cubic equation को directly हम लोग solve कर सकते हैं. In the lower classes, we have studied about the methods to find out the solution to the polynomial or the equation of degree 3. तो इस टाइप की इक्वेशन को सॉल्व करने के बाद वी विल बी गेटिंग 3 रूट्स आउट ऑफ इट एंड दीस 3 रूट्स विल बी -3, -3 एंड 5. इवन वी कैन यूज सिंथेटिक डिवीजन हियर टू फाइंड आउट द वैल्यूज ऑफ लैम्डा.
फ्रॉम दिस कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन. तो इस कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन को सॉल्व करने के बाद हमारे पास आइगन वैल्यूज जो आई हैं, दीज आर -3, -3 and 5. तो इन दिस केस वी आर गेटिंग टू आइगन वैल्यूज सेम. नाउ वी नीड टू फाइंड आउट द आइगन वेक्टर्स कॉरेस्पॉन्डिंग टू दीज आइगन वैल्यूज. तो तीनों आइगन वैल्यूज के कॉरेस्पॉन्डिंग हमें एक पर्टिकुलर आइगन वेक्टर्स मिलेंगे. Because we are having three eigenvalues here, so we will be obtaining three eigenvectors out of it. To find out the eigenvectors corresponding to these, we need to have the eigenvalue equation. Eigenvalue equation kya hai? A minus lambda I matrix into matrix X. Matrix X is just a column matrix, jise hume find out karna hai. And this matrix X, this non-zero matrix X will give me the eigenvector corresponding to lambda. तो इस इक्वेशन को सॉल्व करने के बाद, दिस इज द आइगन वैल्यू इक्वेशन. आइगन वैल्यू इक्वेशन को सॉल्व करने के बाद वी कैन गेट द वैल्यू ऑफ एक्स हियर. तो यहाँ पर मैट्रिक्स ए एंड मैट्रिक्स आई, आई इज हियर द आइडेंटिटी मैट्रिक्स ऑफ ऑर्डर 3 बिकॉज ए इज द मैट्रिक्स ऑफ ऑर्डर 3. तो यहाँ पर आइडेंटिटी मैट्रिक्स ऑफ ऑर्डर 3 एंड ए की वैल्यूज को पुट कर देंगे एंड वी विल बी गेटिंग अ मैट्रिक्स लाइक दिस इन टर्म्स ऑफ द स्केलर लैम्डा. आइगन वैल्यू लैम्डा के कॉरेस्पॉन्डिंग आइगन वेक्टर इज एक्स. x आइगन वेक्टर को हमने ये अज्यूम कर लिया. लेट अस से द एलिमेंट्स ऑफ आइगन वेक्टर x नाउ आर x, y एंड z. एंड x, y एंड z दीज वेरिएबल्स, इन सभी वेरिएबल्स की वैल्यू हमें फाइंड आउट करनी है टू गेट दिस वेक्टर x. तो आइगन वेक्टर इन जनरल, आइगन वेक्टर कॉरेस्पॉन्डिंग टू a इज रिटन लाइक दिस इन दिस केस x, y एंड z. एंड वी नीड टू फाइंड आउट द वैल्यूज ऑफ x, y एंड z आउट ऑफ दिस आइगन वैल्यू इक्वेशन. तो हर एक लैम्डा के कॉरेस्पॉन्डिंग हम लोग एक पर्टिकुलर आइगन वेक्टर ऑब्टेन करेंगे. So first of all, let us see the eigenvector corresponding to this. Lambda is equal to -3. So first of all, let us find out the eigenvector corresponding to lambda is equal to 5. So agar mere paas eigenvalue jo hai, that is 5. So lambda is equal to 5 ko hum log is eigenvalue equation mein put kar denge. Then this particular equation will reduce to this type of eigenvalue equation. So lambda is equal to 5 ke corresponding matrix A ke liye jo eigenvalue equation humein obtain hui hai. This is this equation number. इसे हमें सॉल्व करना है. दिस इज अ मैट्रिक्स इक्वेशन. इस मैट्रिक्स इक्वेशन को मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन की हेल्प से एक सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशंस में हम लोग कन्वर्ट कर सकते हैं. इफ वी सॉल्व दिस मैट्रिक्स इक्वेशन, वी आर गेटिंग हियर दीज थ्री लीनियर इक्वेशंस. तो इन तीनों लीनियर इक्वेशंस को किसी भी पर्टिकुलर मेथड की हेल्प से सॉल्व करने पर एक्स, वाई एंड जेड की वैल्यू हम लोग फाइंड आउट कर सकते हैं. बट हियर आई एम यूजिंग ओनली दीज टू इक्वेशंस. दिस, लेट अस से दिस इज इक्वेशन नंबर 3 एंड इक्वेशन नंबर 4. इक्वेशन 3 एंड इक्वेशन को 4 सॉरी इक्वेशन 3 एंड इक्वेशन 4 का यूज करके हम लोग x, y एंड z की वैल्यू निकाल सकते हैं. यहाँ से हम लोग फिर से वही मेथड यूज करेंगे दैट x डिवाइडेड बाय द कोएफिशिएंट्स ऑफ y एंड z विल बी देयर. 2 -4 -3 -6 विल बी इक्वल टू -y डिवाइडेड बाय द कोएफिशिएंट्स ऑफ x एंड z रिटन लाइक दिस -7 2. एंड यहाँ पर z के कोएफिशिएंट्स आ जाएंगे. This will be equal to z upon the coefficients of x and y. This will be -7 2 and 2 4. So, इसे अगर मैं solve करूँ, so this would give me x upon -12 and -12. This will be -24. Minus y. इसे हमें सिर्फ जैसे two order का determinant solve करते हैं, उसी तरह से इसे solve करना है. And this I will be getting here this 48 here, and this will be z upon -18. इस टाइप की इक्वेशन ऑब्टेन होगी. जो भी कॉमन फैक्टर्स हैं उनको कॉमन आउट निकालने के बाद हमारे पास इस टाइप की जो इक्वेशन होगी, इट विल रिड्यूस टू अनदर इक्वेशन विच विल लुक लाइक. तो इस टाइप की एक इक्वेशन ऑब्टेन हो जाएगी इन टर्म्स ऑफ x, y एंड z. टू फाइंड आउट द वैल्यूज ऑफ x, y एंड z, आई हैव अज्यूम दैट होल ऑफ दिस इक्वेशन इज इक्वल टू सम कांस्टेंट फैक्टर. तो k इज एनी नंबर जो कि एक कांस्टेंट है. इस कांस्टेंट k की टर्म्स में हम लोग यहाँ से x, y एंड z की वैल्यूज फाइंड आउट कर सकते हैं एंड वी गेट x, y एंड z लाइक दिस. नाउ द आइगन वेक्टर इज रिप्रेजेंटेड लाइक दिस. द आइगन वेक्टर इज दिस. अपने x, y एंड z एलिमेंट्स की वैल्यू फाइंड आउट कर लेंगे, उन्हें पुट कर देंगे, देन वी विल बी गेटिंग द आइगन वेक्टर कॉरेस्पॉन्डिंग टू लैम्डा इज इक्वल टू 5. यानी कि एक पर्टिकुलर आइगन वैल्यू 5 के लिए जो आइगन वेक्टर ऑब्टेन होगा, दिस इज दिस टाइप ऑफ. In this way, we have found out the eigenvector corresponding to one of the eigenvalues of matrix A. Similarly, by using the eigenvalue equation, we will be again finding out the eigenvalue corresponding to lambda is equal to minus 3. So, lambda is equal to minus 3 ke corresponding, hum ek eigenvalue equation obtain karenge. How? By putting lambda is equal to minus 3 in this equation. This was the original general
eigenvalue equation for this case when the matrix A is given like this. And this case mein lambda ki value -3 ko agar hum put kar denge, then this equation will convert to another equation which is like this. So lambda is equal to -3 ke case mein jo particular eigenvalue equation hume obtain hui, this is this type of equation. अब इस इक्वेशन को फर्दर हमें सॉल्व करना है. दिस इज अ मैट्रिक्स इक्वेशन. मैट्रिक्स इक्वेशन को सॉल्व करके एक्स वाई एंड जेड की वैल्यूज को फाइंड आउट करने के लिए हम क्या करेंगे, इसे सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशंस में कन्वर्ट कर देंगे. यहाँ पे मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन की हेल्प से दिस मैट्रिक्स इक्वेशन कैन बी रिटन एज द सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशन लाइक दिस. दिस इज अ होमोजीनियस सिस्टम. एंड इस होमोजीनियस सिस्टम की अगर मैं बात करूँ, ऑल दीज थ्री इक्वेशंस आर सेम. यहाँ पे टू कॉन्स्टेंट फैक्टर ले लेंगे, यहाँ पर -1 कॉमन ले लेंगे. सो हेयर वी आर ऑब्टेनिंग दैट ऑल दीज थ्री इक्वेशंस आर द सेम. सो इन जनरल आई एम गेटिंग ओनली वन डिस्टिंक्ट इक्वेशन आउट ऑफ हेयर. तो एक ही डिस्टिंक्ट इक्वेशन हमें यहाँ पर मिल रही है. लेट अस से दिस इज द इक्वेशन नंबर 1. तो एक इक्वेशन हमें ऑब्टेन हुई है. इस इक्वेशन का सोल्यूशन फाइंड आउट करने के लिए हम क्या करेंगे, x1 एंड x2 को किसी कॉन्स्टेंट के इक्वेट कर देंगे. x1 लेट अस से सॉरी we will equate x and y to some constants. Let us say x is equal to some constant k1 and y is equal to some number k2. X and y ki value is first equation mein agar hum put kare, then we will be finding out the value of z in terms of k1 and k2 and it will be like this. Yahan se hamare paas x, y and z ki value aa gayi from this one equation only. Now putting these values of x, y and z in this eigenvector, we will be obtaining an eigenvector corresponding to lambda is equal to minus. बट यहाँ पर हमारे पास तीन आइगन वैल्यूज थी, लैम्डा इज इक्वल टू -3, -3 एंड 5. इन दोनों इक्वेशंस के केस में हम लोग पर्टिकुलर आइगन वेक्टर्स ऑब्टेन कर सकते हैं. k1 एंड k2 की डिफरेंट वैल्यूज का यूज करके हम लोग टू आइगन वेक्टर्स ऑब्टेन कर सकते हैं कॉरेस्पॉन्डिंग टू दीज टू आइगन वैल्यूज विच आर इक्वल. तो वन थिंग टू नोट हेयर इज, हमने एक चीज पढ़ी थी आइगन वेक्टर्स के केस में, वो ये थी इफ द नंबर ऑफ इक्वेशंस ऑब्टेन्ड फ्रॉम द आइगन वैल्यू इक्वेशन. इस टाइप की एक आइगन वैल्यू इक्वेशन अगर हमारे पास है, इसे सॉल्व करने के बाद हमारे पास जो नंबर ऑफ डिफरेंट इक्वेशंस और डिस्टिंक्ट इक्वेशंस जो हमें ऑब्टेन होती है, इफ दे आर लेस देन द ऑर्डर ऑफ द मैट्रिक्स, देन द आइगन वेक्टर्स विल बी इंडिपेंडेंट टू ईच अदर. यानी कि यहाँ पर इस केस में लैम्डा इज इक्वल टू -3 के कॉरेस्पॉन्डिंग जो आइगन वैल्यू इक्वेशन है, दिस इज दिस इक्वेशन. अब इस इक्वेशन को सॉल्व करने के बाद वी आर गेटिंग इफेक्टिवली ओनली वन इक्वेशन. यहाँ पर हमें सिर्फ एक ही डिस्टिंक्ट इक्वेशन मिल रही है. नंबर ऑफ इक्वेशंस विच आर डिस्टिंक्ट इक्वेशंस जो मिल रही हैं, दीज आर 1, बट ऑर्डर ऑफ द मैट्रिक्स इज व्हाट. अगर मैं मैट्रिक्स ए की बात करूं, तो इस मैट्रिक्स ए का ऑर्डर है 3. नाउ दिस नंबर ऑफ इक्वेशंस इज लेस देन द ऑर्डर ऑफ ए. इन दिस केस लैम्डा इज इक्वल टू -3 के केस में हमें क्या दिख रहा है कि जो नंबर ऑफ डिस्टिंक्ट इक्वेशंस ऑब्टेन फ्रॉम दिस पर्टिकुलर आइगन वैल्यू इक्वेशन कॉरेस्पॉन्डिंग टू लैम्डा इज इक्वल टू -3, these number of equations are less than the order of the matrix A. तो इसका मतलब कि इस आइगन वैल्यू के कॉरेस्पॉन्डिंग जो भी आइगन वेक्टर आएगा, यानी कि लैम्डा इज इक्वल टू -3 के कॉरेस्पॉन्डिंग जो भी आइगन वेक्टर्स हमें ऑब्टेन होंगे, दे विल बी लीनियरली इंडिपेंडेंट. तो यहाँ पर लैम्डा इज इक्वल टू -3, यहाँ पर दो आइगन वैल्यूज डीजनरेट हैं, इस वजह से मुझे दो आइगन वेक्टर्स फाइंड आउट करने पड़ेंगे. बट उसके लिए मुझे k1 k2 की कोई भी वैल्यूज चूज करनी पड़ेंगी. एंड वी विल चूज द वैल्यूज ऑफ k1 एंड k2 इन सच अ वे दैट बोथ द वेक्टर्स कॉरेस्पॉन्डिंग टू लैम्डा इज इक्वल टू -3 आर लीनियरली इंडिपेंडेंट. तो यहाँ पर k1 की वैल्यू मैंने एक बार 0 एंड k2 की वैल्यू 3 चूज की. इन दोनों की वैल्यूज को इस इक्वेशन में पुट कर देंगे तो वी विल गेट अ आइगन वेक्टर कॉरेस्पॉन्डिंग टू लेट अस से दिस आइगन वैल्यू लैम्डा इज इक्वल टू -3. Now we have to choose the value of k1 and k2 such that the new eigenvector corresponding to this lambda is equal to -3 is linearly independent to this type of a vector. Let us say this is vector x2 and this is vector x3. x2 and x3 should be linearly independent. So uske liye k1 ki value 3 put ki, k2 ki value 0 put ki, in this type of equation, then we will be getting the eigenvector like this. Is tarah se hamare paas for three eigenvalues, we are getting three eigenvectors, and out of these three eigenvectors, जो भी दो eigenvectors थे corresponding to the equal eigenvalues, these are linearly independent. So this was all about today's lecture. In this lecture, we studied about this Cayley-Hamilton theorem. Cayley-Hamilton theorem के corresponding हमने कुछ examples भी देखे, जिनकी help से हम लोग
a raised to power m and a inverse find out कर सकते हैं. After that we discussed about the eigen vectors or the characteristic vectors. इस तरह से हम लोग eigen vectors solve कर सकते हैं for a particular matrix and we have also discussed some of the properties related to it. कब eigen vectors linearly dependent होंगे, कब independent होंगे, उनकी conditions भी देखी and we have solved some of the problems related to it. Meanwhile, if you are having any query or any doubt related to whatever we have discussed till now, let me know in the comment section. In this series of matrices, what I have done is कि यहाँ पर कुछ छोटी-छोटी calculations थी और जैसे determinants के case में एक polynomial three order और two order का polynomial को find out करना, तो उस सब के case में calculations जो थी वो मैंने skip की थी because they are very easy to carry out. You can carry out them yourselves. But still, if you are having any problem or any doubt relating to that, let me know in the comment section. In the next lectures, we will be discussing about the diagonalization of a matrix, then how to diagonalize a matrix, and also related concepts and problems discuss karenge. Till then, keep learning, keep practicing, and stay tuned.